हेलो क्लासमेट्स, टुडे वी आर गोइंग टू कंप्लीट द होल चैप्टर ऑफ रिप्रोडक्टिव हेल्थ इन जस्ट वन वीडियो. सो विदाउट वेस्टिंग एनी फर्दर टाइम, लेट्स स्टार्ट विद द इंट्रोडक्शन ऑफ रिप्रोडक्टिव हेल्थ. व्हाट इज रिप्रोडक्टिव हेल्थ? रिप्रोडक्टिव हेल्थ सिंपली मीन्स हेल्दी रिप्रोडक्टिव ऑर्गेन्स एंड टोटल वेल बींग इन ऑल एस्पेक्ट्स ऑफ रिप्रोडक्शन, सच एज फिजिकल, इमोशनल, बिहेवियरल एंड सोशल. तो रिप्रोडक्टिव हेल्थ का मतलब ये होता है कि हमारे रिप्रोडक्टिव ऑर्गेन्स एकदम हेल्दी हो और जो भी चीज़ें उनको अफेक्ट करती है, मीन्स हमारे रिप्रोडक्टिव हेल्थ को जो भी चीज़ें अफेक्ट करती हैं, हम उसमें टोटली कंफर्टेबल हों, फिजिकली भी, इमोशनली भी और सोशली भी. अगर हम कंट्री की बात करें तो रिप्रोडक्टिव हेल्थ को बेसिकली क्या अफेक्ट करता है? ऑफकोर्स रिप्रोडक्टिव हेल्थ को ओवर पॉपुलेशन, अर्ली मैरिजेस, नो एजुकेशन रिगार्डिंग रिप्रोडक्टिव हेल्थ, बेसिकली यही सारी चीज़ें अफेक्ट करती हैं. तो एज अ सॉल्यूशन कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड्स को इंट्रोड्यूस किया गया है ताकि लोग हेल्दी रह सकें रिप्रोडक्टिवली. और मेजर प्रॉब्लम है STDs, जो कि सबसे ज़्यादा अफेक्ट करती है. इन सबसे भी हमें प्रोटेक्शन मिल सके. So let's start with a very important topic of this chapter, birth control and contraception methods. तो contraception methods बहुत ही ज़्यादा ideal होते हैं, user friendly होते हैं, easily available होते हैं और इनमें कम side effects भी होते हैं. तो let's see कि कौन से methods होते हैं. Natural method, barrier method, intrauterine devices और IUDs, oral contraceptives, implants or injections and surgical method or sterilization. तो following कुछ 6 methods हैं जो कि हमें study करने अच्छे से. तो अब हम लोग एक एक method को अच्छे से detail में देखते हैं. First method is natural method. Natural method में क्या होता है, हम लोग physically sperm और ovum को meet करने से prevent करते हैं. In natural method, we prevent sperm and ovum meeting. So there are several ways in natural methods. First one is periodic abstinence. In this method, couples have to avoid coitus from day 10 to 17, which is fertile period. Then second one is coitus interrupts, which is also called rejected or pull out or withdrawal method. In this method, semen is not allowed to be ejaculated in vagina. And third one is lactational amenorrhea. तो इसमें क्या होता है कि menstruation नहीं होता है जब female lactation stage पर होती हैं, और इसमें ovulation ही नहीं होता है तो फिर chances of conception पूरी तरह से nil हो जाता है. Moving on to next method, which is barrier method. इसमें भी सेम है कि हम स्पर्म और ओवम को मीट करने से प्रिवेंट करते हैं, बस इसमें वी हेल्प विद द हेल्प ऑफ बैरियर्स. सो बैरियर मेथड इंक्लूड्स मैकेनिकल एंड केमिकल बैरियर्स. इन मैकेनिकल बैरियर यूज ऑफ मेल एंड फीमेल शीथ दैट प्रिवेंट मीटिंग ऑफ स्पर्म एंड ओवा एंड प्रोवाइड प्रोटेक्शन फ्रॉम STDs. एंड इफ द यूज ऑफ spermicidal creams, jellies or foams along with the mechanical barriers known as chemical barriers. Moving to third method, which is intrauterine devices or IUDs. These devices are placed in the uterus through vagina by doctors. These are the following types: copper releasing IUDs, for example CUT, CU7 and multilode 375. Hormone releasing IUDs, for example LNG20, and non-medicated IUDs, for example Libby's loop. As you can see in the image ki intrauterine devices ko kaise place kiya jata hai. Moving to third method, oral contraceptive. These are hormonal preparations in the form of pills. There are various types of pills, combined pills, for example Mala D and Mala N, mini pills, for example Erin and Nora BE,
once a week pill, and the most important one is Saheli, which is an oral contraceptive pill developed by scientists at Central Drug Research Institute in Lucknow. Saheli has high contraceptive value and very few side effects. One of the most important one is emergency contraceptive, which is also an oral contraceptive. ये भी एक टाइप का पिल होता है जिसमें हाई डोज ऑफ प्रोजेस्टेरोन या फिर प्रोजेस्टेरोन ईस्ट्रोजन की कॉम्बिनेशन होती है पिल्स में, विच शुड बी टेकन विद इन 72 hours ऑफ कोइटस. मूविंग टू द फिफ्थ मेथड, विच इज़ इम्प्लांट और इंजेक्शन. दे आर वेरी इफेक्टिव फॉर लॉन्गर पीरियड एंड मोड ऑफ एक्शन इज जस्ट सिमिलर टू द ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव. तो इसमें क्या होता है, आइदर हम इम्प्लांट को बॉडी मतलब स्किन के अंदर इम्प्लांट कर देते हैं या तो फिर हार्मोनल इंजेक्शन ले लेते हैं. रिमेंबर द नोट, हार्मोनल आईयूडीज, ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव्स, इम्प्लांट्स, इंजेक्शंस एंड एमरजेंसी कॉन्ट्रासेप्टिव, ये सारे के सारे हार्मोनल मेथड ऑफ कॉन्ट्रासेप्शन में इंक्लूड होते हैं. मूविंग टू द नेक्स्ट मेथड, विच इज़ स्टरलाइजेशन और सर्जिकल मेथड. ये मेथड बोथ मेल्स और फीमेल्स यूज़ कर सकते हैं एंड ये परमानेंट मेथड होता है. बाकी जितने भी मेथड्स अभी तक हमने पढ़े थे 1 to 5th, वो सारे के सारे टेम्प्रेरी मेथड्स थे, बट दिस वन इज़ द परमानेंट मेथड. इस मेथड में क्या होता है, पैसेज होता है जो कि गैमेट को ट्रांसपोर्ट करता है, हम उसको ब्लॉक कर देते हैं. देयर आर 2 types ऑफ सर्जिकल मेथड. फर्स्ट वन इज वैसेक्टोमी फॉर मेल्स, जिसमें हम वास डेफरेंस को जो कि पैसेज है गैमेट ट्रांसफर का, उसको हम लोग कट करके टाई कर देते हैं. एंड द सेकेंड वन इज ट्यूबेक्टोमी फॉर फीमेल्स, इसमें हम फैलोपियन ट्यूब को कट करके टाई कर देते हैं. आप इमेज में देख सकते हो दोनों कैसे किया जाता है. सो फॉर योर हेल्प मैंने एक समराइज्ड फॉर्म ऑफ कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड को भी इंक्लूड किया है वीडियो में. आप पॉज करके उसका स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हो, इट विल हेल्प यू फॉर एग्जाम्स. मूविंग टू द नेक्स्ट वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक एंड दैट इज मेडिकल टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी और MTP, जो कि बेसिकली अबॉर्शन होता है, जिसको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने 1971 में लीगलाइज किया था विद सम कंडीशंस. और वो कंडीशंस ये थे कि इलीगली फीमेल फीटिसाइड नहीं होगा, मतलब इलीगल तरीके से अगर फीमेल है बेबी तो हम उसको मतलब किल नहीं कर सकते. और अगला कंडीशन ये था कि हम अबॉर्शन तभी करवा सकते हैं या तो फिर बेबी या फिर मदर दोनों में से किसी के भी लाइफ को फेटल आ रहा हो या फिर बेबी कोई डिसीज से सफ़र कर रहा हो. कंटिन्यूइंग विथ आवर नेक्स्ट टॉपिक दैट इज सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीजेस और STDs. These diseases or infections are transmitted through sexual intercourse, also called venereal disease or reproductive tract infections. Some common STDs include gonorrhea, syphilis, hepatitis B, AIDS, HIV/AIDS, etc. Among them, AIDS, genital herpes, and hepatitis B are not curable. Symptoms include itching, fluid discharge, slight pain, swellings, etc. These infections can be prevented by using contraceptive methods and avoiding intercourse with multiple partners. Now moving to our next very very important topic, which is infertility. Infertility means incapability of couples to conceive even after unprotected intercourse. इसका मतलब जो भी couples बेबी conceive नहीं कर पाते उनके पीछे का reason उनका infertility ही होता है. Infertility के बहुत सारे reasons हो सकते हैं, drug addict, alcohol addiction, diseases, even psychological problems भी infertility के reasons हो सकते हैं. इनफर्टिलिटी बोथ मेल और फीमेल दोनों में हो सकते हैं.
common causes of infertility in males is low sperm count and in female is failure to ovulate. So after all these problems, certain techniques are introduced for these couples to conceive child, and that is assisted reproductive technologies or ARTs. ARTs दो टाइप के होते हैं, इन वीवो एंड इन विट्रो. तो पहले हम इन वीवो को डिस्कस करते हैं. तो इन वीवो फर्टिलाइजेशन मीन्स फर्टिलाइजेशन इनसाइड द बॉडी, मतलब जब फर्टिलाइजेशन बॉडी के अंदर हो रही हो तब हम उसको इन वीवो बोलते हैं. इन वीवो फर्टिलाइजेशन इंक्लूड्स टू मेथड्स, गैमेट इंट्राफेलोपियन ट्रांसफर एंड artificial insemination. First method is gamete intrafallopian transfer or GIF. It is done by the transfer of an ovum collected from a donor female into the fallopian tube of another female who is unable to produce ova. तो gamete intrafallopian transfer के नाम से ही समझ में gamete fallopian tube के अंदर transfer करना है, मतलब जो भी female gamete produce नहीं कर पाती हैं उनके fallopian tube के अंदर कोई भी डोनर फीमेल का ओवा लेके उनके फेलोपियन ट्यूब में ट्रांसफ़र कर दिया जाता है ताकि बाद में वो फर्टिलाइज हो करके और फर्दर डेवलपमेंट हो फीटस का. और सेकेंड मेथड जो इन वीवो के अंदर आता है वो है आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन और AI. इस मेथड में क्या होता है कि हम सीमेन कलेक्ट करते हैं या फिर हस्बैंड से या फिर कोई भी हेल्दी डोनर से और उसको इंट्रोड्यूस करते हैं वजाइना के अंदर. पर इस प्रोसेस का यूज़ हम तब भी करते हैं जब जो मेल पार्टनर होता है हु इज़ अनेबल टू इंसेमिनेट, मतलब जो इंसेमिनेट नहीं कर पाते, जिनका लो स्पर्म काउंट होता है उनके लिए यूज़ होता है. याद रखना कि ये दोनों के दोनों मेथड्स बॉडी के अंदर होते हैं. नाउ कमिंग टू सेकेंड मेथड ऑफ असिस्टेड रिप्रोडक्टिव टेक्नोलॉजी विच इज़ इन विट्रो. इन विट्रो को जनरली IVF या फिर टेस्ट ट्यूब बेबी प्रोग्राम के नाम से भी जाना जाता है. इन विट्रो फर्टिलाइजेशन टेक्स प्लेस आउटसाइड द बॉडी और इन लेबोरेटरी, मतलब इन विट्रो फर्टिलाइजेशन में जो फर्टिलाइजेशन का प्रोसेस है वो बॉडी के इनसाइड नहीं बल्कि आउटसाइड होता है, इन टेस्ट ट्यूब इन द लेबोरेटरी. इन विट्रो फर्टिलाइजेशन इज फॉलोड बाय ET और एम्ब्रियो. इन विट्रो फर्टिलाइजेशन फॉलोड बाय होता है, मतलब कि जब भी हम इन विट्रो फर्टिलाइजेशन करते हैं तभी हमें एम्ब्रियो ट्रांसफ़र करना पड़ता है, इसलिए हम बोलते हैं कि इन विट्रो फर्टिलाइजेशन इज़ फॉलोड बाय एम्ब्रियो ट्रांसफर. इन विट्रो फर्टिलाइजेशन में 3 मेथड्स होते हैं, ZIFT जाइगोट इंट्राफेलोपियन ट्रांसफ़र, सेकेंड IUT इंट्रा यूट्रीन ट्रांसफ़र एंड द थर्ड वन इज़ ICSI इंट्रा साइटोप्लाज्मिक स्पर्म इंजेक्शन. तो फर्स्ट वन है ZIFT. ZIFT का मतलब होता है जाइगोट इंट्राफेलोपियन ट्रांसफ़र. इसके नाम से है कि हम जाइगोट को फेलोपियन ट्यूब के अंदर ट्रांसफ़र कर रहे हैं. ZIFT में हम अप टू 8 ब्लास्टोमेयर्स का जो एम्ब्रियो होता है हम उसको जाइगोट को फेलोपियन ट्यूब में ट्रांसफ़र कर देते हैं. फिर सेकेंड मेथड है IUT इंट्रा यूट्रीन ट्रांसफ़र. इसमें हम क्या करते हैं कि हम यूट्रीन के अंदर ट्रांसफ़र करते हैं जाइगोट को, जो कि मोर देन 8 ब्लास्टोमेयर्स होता है, मतलब इस केस में मोर देन 8 होता है और ZIFT में अप टू 8 होता है. और नेक्स्ट है ICSI इंट्रा साइटोप्लाज्मिक स्पर्म इंजेक्शन. ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है. इट इज़ कैरीड आउट बाई डायरेक्टली इंजेक्टिंग द स्पर्म इन टू द ओवम टू फॉर्म एन एम्ब्रियो इन द लेबोरेटरी. मतलब इसमें क्या होता है कि हम लोग डायरेक्टली स्पर्म को ओवम के अंदर इंजेक्ट करते हैं लेबोरेटरी में. इसको इंट्रा साइटोप्लाज्मिक स्पर्म इंजेक्शन इसीलिए बोलते हैं क्योंकि हम ओवम को और स्पर्म को लेते हैं और डायरेक्टली स्पर्म को ओवम के अंदर इंजेक्ट कर देते हैं उसके साइटोप्लाज्मा के अंदर. और फिर फर्दर जब वो डेवलप हो जाता है एम्ब्रियो में तो फिर हम उसको वापस वुमेन की बॉडी के अंदर ट्रांसफ़र कर देते हैं. होप यू अंडरस्टैंड ऑल ऑफ दिस टॉपिक वेरी वेल. थैंक यू सो मच.